एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल एडमिनिस्ट्रेशन क्लासेस। सो गाइस, इस वीडियो लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे एनसीईआरटी सॉल्यूशंस को। सो लेट्स स्टार्ट। सो गाइस, हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है विंड इज डैश एयर। ठीक है। सो गाइस, जब एयर तो है, ठीक है, वो एयर है, पर लेकिन कौन सी एयर है? देखो, जब एयर मूव करती है तो हम उसको क्या बोलते हैं? विंड। सो मीन्स विंड कौन सी एयर है? विंड है मूविंग एयर। ठीक है, तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा? मूविंग। फिर हमारा सेकेंड, winds are generated due to dash heating on the earth। कि मीन्स विंड कौन सी हीटिंग से जनरेट होती है? ठीक है। अब गाइज, एयर मूव कब करती है? जब मतलब एक जगह हाई प्रेशर होता है, एक जगह लो प्रेशर होता है। ठीक है। सो गाइज, जब एक जगह हाई है, एक जगह लो है, दोनों जगह अलग अलग है। ठीक है, दोनों जगह अलग है, एक जगह हाई हो रहा है, एक जगह लो हो रहा है, तो विंड मूव करेगी। तो गाइज, जब विंड मूव करती है, जब अनइवन हीटिंग होती है, कि मीन्स अगर इधर हाई प्रेशर तो इधर हाई प्रेशर होना चाहिए, और जब वो नहीं है, वो इवन हीटिंग नहीं है, इधर है अनइवन हीटिंग, मीन्स एक जगह ये एक जगह लो है। तो जब हमारी एक जगह हाई होता है, एक जगह लो होता है, तो जो प्रेशर, तो जो विंड, जो एयर मूव करती है उसको विंडो बोलते हैं। ठीक है, जो एयर मूव कर रही है उसको हम विंड बोलेंगे। एंड विंड कौन सी, मतलब विंड कौन सी हीटिंग पर जनरेट होती है? अनइवन हीटिंग पर। ठीक है, कि मीन्स एक जगह लो है, एक जगह हाई है। ठीक है, तो इधर अनइवन हीटिंग हो रही है। ठीक है, तो इधर आंसर क्या आ जाएगा हमारा? अनइवन हीटिंग। सो गाइस, आ जाते हैं आप हमारे थर्ड क्वेश्चन पे। नियर द अर्थ सरफेस डैश एयर राइजेस अप व्हेयरएज डैश एयर कम्स डाउन। कि अर्थ सरफेस पे कौन सी एयर है जो ऊपर चली जाती है एंड कौन सी एयर है जो नीचे बैठी रहती है? ठीक है, तो गाइस, सबसे पहले जिस एयर का वेट कम है वो ऊपर चली जाएगी, एंड जिस एयर का वेट ज्यादा है वो नीचे बैठी रहेगी। ठीक है। सो गाइस, जिस एयर का वेट कम होता है वो कौन सी एयर होती है? वार्म एयर। एंड जिस एयर का वेट ज्यादा होता है तो वो कौन सी एयर होती है? कोल्ड एयर। सो गाइस, वार्म एयर होती है वो ऊपर चली जाती है। तो ठीक है, हमारे इधर फर्स्ट में क्या है पूछा है हमें? राइजेस अप। तो कौन सी एयर राइज अप हो जाती है? वार्म एयर। ठीक है, तो आपका आंसर आ जाएगा इधर वार्म एयर। ठीक है। सो गाइस, सेकंड में हमसे पूछा है व्हेयरएज डैश कम्स डाउन, कि कौन सी एयर है जो नीचे बैठी रहती है? सो गाइस, ज्यादा वेट होता है कोल्ड एयर का, इसलिए वो नीचे ही बैठी रहती है। सो गाइस, इसलिए हमारा आंसर इधर क्या आ जाएगा? कोल्ड एयर। तो आप लिख दोगे यहाँ पे कोल्ड एयर। ठीक है। सो गाइस, हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। एयर मूव्स फ्रॉम द रीजन ऑफ डैश प्रेशर टू द रीजन ऑफ डैश प्रेशर। जो एयर होती है वो कौन से प्रेशर, कौन से एरिया, मतलब एयर मूव्स फ्रॉम द रीजन ऑफ डैश प्रेशर, की मीन्स जो एयर है वो किस रीजन से किस रीजन तक जाती है? मीन्स किस रीजन पे जो प्रेशर होता है दूसरे प्रेशर पे रीजन। नहीं समझ आ रहा है? ठीक हो, देखो, अब एक जगह हाई प्रेशर है एंड एक जगह लो प्रेशर है, तो हमें ये बताना है कि विंड मूव लो प्रेशर टू हाई प्रेशर जाती है या फिर हाई प्रेशर टू लो प्रेशर जाती है, हमें ये चीज बतानी है। ठीक है। सो गाइस, हमने पढ़ा था कि जो विंड होती है वो हमारी हाई प्रेशर टू लो प्रेशर जाती है। ठीक है। तो गाइस, इस क्वेश्चन का यही मतलब था कि जो विंड होती है वो लो प्रेशर टू हाई प्रेशर जाती है, हाई प्रेशर टू लो प्रेशर जाती है। सो गाइस, जो हमारी विंड होती है वो हाई प्रेशर टू लो प्रेशर जाती है। ठीक है, तो इधर हम क्या लिखेंगे? फ्रॉम हाई प्रेशर रीजन ऑफ हाई प्रेशर एरिया टू रीजन ऑफ लो प्रेशर एरिया। सो आप फर्स्ट में लिखोगे हाई एंड सेकेंड में लिखोगे लो। सो गाइज, अब आ जाते हैं हमारे क्वेश्चन आंसर्स पे। सो गाइज, हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है सजेस्ट टू मेथड टू फाइंड आउट द विंड डायरेक्शन एट अ गिवन प्लेस। सो गाइज, हमें ऐसे दो मेथड्स बताने हैं जिससे हमें पता चल सकता है कि विंड कौन सी डायरेक्शन में चल रही है। ठीक है। सो गाइज, सबसे पहले अब हमने दो इंस्ट्रूमेंट पढ़े थे, पहले उनका नाम जानते हैं। तो ऐसा इंस्ट्रूमेंट जिससे हम स्पीड मेजर कर सकते हैं विंड की, कौन सा इंस्ट्रूमेंट? वो एनेमोमीटर। एंड ऐसा इंस्ट्रूमेंट जिससे हम एयर प्रेशर जान सकते हैं, वो कौन सा है? बैरोमीटर। ठीक है। सो गाइस, इन इंस्ट्रूमेंट को हमें रिकॉल करना था, हमने कर लिया, एंड अब डिस्कस करते हैं हमारा क्वेश्चन। ठीक है। सो गाइस, अब वो दो मेथड कौन से हैं वो मैं आपको बताती हूँ। ठीक है। सो इज व्हाइल फ्लाइंग अ काइट एयर एक्सर्ट्स प्रेशर ऑन काइट ड्यू टू विच काइट फ्लाइज। ठीक है। The direction in which kite flies is the direction of blowing wind। कि मीन्स जब आप एक काइट फ्लाई कर रहे हो, ठीक है, आप एक काइट उड़ा रहे हो, तो अब तो मतलब जो काइट आप उड़ा रहे हो ना उसके ऊपर एयर का प्रेशर पड़ रहा है जिसकी वजह से वो फ्लाई कर रही है।
अगर उसके ऊपर एयर का प्रेशर ना पड़े तो वो फ्लाई नहीं करेगी, ठीक है। जब उसके ऊपर एयर का प्रेशर पड़ रहा है तभी वो काइट फ्लाई कर रही है, ठीक है। सो गाइस अब काइट जिस डायरेक्शन में फ्लाई कर रही है ना, वही डायरेक्शन है ब्लोइंग ऑफ विंड की। मतलब कैसे? क्योंकि जब काइट होती है वो किसकी वजह से उड़ती है? हवा की वजह से। तो अब गाइस हवा की जिस डायरेक्शन में होगी उसी डायरेक्शन में काइट भी उड़ेगी, ठीक है। सो सपोज कर लो कि हवा है जो वो इस डायरेक्शन में जा रही है, विंड है वो इस डायरेक्शन में जा रही है, तो क्या होगा? जो हमारी काइट है ना वो भी इसी डायरेक्शन में जाएगी। अगर विंड इस डायरेक्शन में जा रही है, हमारी काइट भी इसी डायरेक्शन में जाएगी। विंड इस डायरेक्शन में तो काइट भी इस डायरेक्शन में, ठीक है। तो मतलब अगर विंड जिस डायरेक्शन में जा रही है उसी डायरेक्शन में काइट जा रही है, तो मतलब अगर आप काइट को देखोगे ना तो ये आपको पता चल जाएगा कि अगर काइट इस साइड जा रही है तो मतलब विंड भी उसी साइड है, इसीलिए काइट भी उसी साइड है, ठीक है। पता चल गया? अगर आपको फर्स्ट मेथड, तो पहले आप इसका स्क्रीनशॉट लो, फिर हम सेकेंड मेथड करते हैं, ठीक है। सो गाइज हमारा सेकेंड मेथड है, while riding a bicycle the direction in which it is difficult to ride is opposite to the direction of blowing wind, ठीक है। सो गाइज जब हम एक बाइसाइकिल को राइड करते हैं, ठीक है, हम जब बाइसाइकिल चलाते हैं तो जिस डायरेक्शन में हमें बाइसाइकिल चलाने में डिफिकल्टी होती है, मतलब अगर हम इस साइड से चला रहे हैं तो अगर हमें एकदम से धक्का आता है ना, जो भी एक प्रेशर आ रहा होता है, तो मतलब आप की विंड है वो उस साइड आ रही है। समझ नहीं आया? समझ फिर से देखो, फिर से सुनो। केवल अगर आप इस साइड बाइसाइकिल चला रहे हो, ठीक है, तो सपोज आप इस साइड बाइसाइकिल चला रही हो, एक टाइम पर एक ही चला सकते हो, मतलब बाइसाइकिल चला रहे हो एंड अगर एक ऐसे थोड़े टाइम बाद आपको लग रहा है एक धक्का टाइप आ रहा है आपको पीछे, आप अपने मजे से पहले चला रहे थे, बट क्या हुआ जब आप दूसरी जगह पे गए तो आपको एक धक्का टाइप आया पीछे, ठीक है। आपको ऐसा लगा कोई चीज़ आपको पीछे धकेल रही है, ठीक है। तो जो पीछे धकेल रही है ना आपको चीज़, आपको आपके ऊपर प्रेशर आ रहा है सामने से, तो वही मतलब कि विंड आ रही है सामने से, मतलब वो विंड की डायरेक्शन इस साइड है एंड आप उस साइड चला रहे हो, तो जिस साइड आप चला रहे हो ना वो विंड की डायरेक्शन के अपोजिट है। मतलब विंड तो जो आपको धक्का है, जो आपके ऊपर प्रेशर आया, वो तो विंड का था, मतलब विंड इस साइड आ रही है, विंड इस साइड चल रही है, ठीक है। इससे आपको पता चलता है कि विंड की डायरेक्शन कौन सी, क्योंकि अगर आप इस साइड चला रहे हो एंड अगर आपको इधर से धक्का आ रहा है, मतलब आपको सामने से धक्का आ रहा है, सामने से एक प्रेशर आ रहा है आपके ऊपर, तो मतलब जो विंड है वो इस साइड चल रही है। बट अगर उसी के एज्यूम कर लो कि अगर आप बाइसाइकिल से चला रहे हो एंड आपको बहुत ईजीली आपको पीछे से धक्का आ रहा है एंड आप बहुत ईजिली बाइसाइकिल चला पा रहे हो क्योंकि आपको पीछे से धक्का आ रहा है, मतलब विंड भी उसी डायरेक्शन में जा रही है जिस डायरेक्शन में आप जा रहे हो। बट लेकिन ऐसा होता है कि अगर आप चला रहे हो एंड बाइसाइकिल चला रहे हो, आपको सामने से धक्का आ रहा है, आपके ऊपर सामने से प्रेशर आ रहा है, तो गाइस जब सामने से जो प्रेशर आ रहा है, मतलब जो विंड है वो इस साइड आ रही है एंड आप उसके अपोजिट साइड जाना चाहते हो, लेकिन विंड जो है वो इस साइड आ रही है, उससे आपको पता चलता है कि आप जिस साइड जा रहे हो वो विंड की डायरेक्शन नहीं है, विंड की डायरेक्शन वो है जिस साइड आप नहीं जा रहे हो, मतलब आप विंड की डायरेक्शन के अपोजिट जा रहे हो, विंड को इस साइड आने है आप उस साइड जा रहे हो, मतलब विंड है वो इस साइड आने जा रही है, विंड की डायरेक्शन है वो इस साइड है एंड जो आप हो वो उस साइड जा रहे हो, आप विंड के अपोजिट जा रहे हो। तो जब आपको सामने से धक्का लगता है, जब आपको सामने से विंड आ रही है, तो जब आपको सामने से एक प्रेशर, सामने से एक धक्का आता है ना, तो आपको पता चलता है कि जो विंड है वो उस डायरेक्शन में है। लेकिन अगर आपको आपके पीछे से धक्का एंड आपको बाइसाइकिल चलाने में बहुत ज़्यादा ईजी हो रहा है एंड पीछे से धक्का आ रहा है, तो भी आपको पता चलता है कि जो विंड की डायरेक्शन है वो इस साइड है। पर लेकिन जब आपको सामने से आ रहा है धक्का, तो मतलब जो विंड की डायरेक्शन है वो इस साइड है, ठीक है। इससे भी आपको पता चलता है कि विंड की डायरेक्शन कौन सी साइड है। सो गाइस अब आ जाते हैं हमारे सेकेंड क्वेश्चन पे। तो गाइस हमारे सेकेंड क्वेश्चन है, राइट 2 एक्सपीरियंसेस व्हिच मेड यू थिंक दैट एयर एक्सर्ट्स प्रेशर। मीन्स आपको ऐसे 2 एक्सपीरियंसेस बताने जिससे आपको पता चलता है कि एयर प्रेशर एक्सर्ट करता है, ठीक है। सो लेट्स सी देम। फर्स्ट स्टार्ट होता है, व्हेन वी ब्लो अ बैलून द बैलून बिकम्स टाइट, इफ वी ट्राई टू फिल मोर एयर देन द बैलून विल बर्स्ट आफ्टर द एक्सटेंट। कि जब आप एक बैलून ब्लो करते हो, बैलून आप फुला रहे हो, तो क्या होता है, जो बैलून होता है उसमें वैसे फूलते जाता है, उसकी शेप चेंज हो रही होती है एंड वो टाइट होता जाता है, ठीक है। तो अगर आप उसमें बहुत ज़्यादा एयर डालने की कोशिश करें, देखो जो एयर है वो क्या, जो आपने उसके अंदर एयर फिल की वो करिए, उसके अंदर प्रेशर एक्सर्ट कर रही है, ठीक है, उसके अंदर प्रेशर एक्सर्ट कर रही है। लेकिन
जब आप और एयर फिल करने की कोशिश करते हो, मतलब जितनी उसकी कैपेसिटी है, ठीक है, जितनी उसकी कैपेसिटी उतनी आपने फिल कर दी है, उतनी जो भी आपने उसके अंदर एयर फिल की वो क्या हो रही है, उसके अंदर प्रेशर एक्सर्ट कर रही है, ठीक है। तो अगर आप उस जो बैलून की कैपेसिटी है, तो क्या देखो ना, आप जो एयर है वो भी तो प्रेशर एक्सर्ट कर रही है उसमें, बट लेकिन जब आप उसमें अंदर और एयर डालने की कोशिश करते हो, ठीक है, जितनी एयर होगी उतना ज़्यादा प्रेशर एक्सर्ट करेगी वो, ठीक है। सो गाइस अब और एयर डालते जा रहे हो तो क्या होगा, एक टाइम के बाद वो फटी जाएगी, क्योंकि बहुत ज़्यादा एयर प्रेशर हो गया उसके अंदर, बहुत ज़्यादा, क्योंकि देखो अब जितनी ज़्यादा एयर होगी उतना ज़्यादा प्रेशर एक्सर्ट होगा। बट अगर आप कह रहे हो कि बहुत ही ज़्यादा एयर डालो, मतलब जितना ज़्यादा प्रेशर होगा ना उतनी, जितना ज़्यादा एयर होगी उतना ज़्यादा प्रेशर होगा। सो गाइस जब एक टाइम के बाद जब बहुत ज़्यादा प्रेशर हो जाएगा ना उसके अंदर, बैलून के अंदर, तो वो क्या हो जाएगा, बर्स्ट हो जाएगा, वो फट जाएगा, ठीक है। वही चीज़ है, अगर आप एयर के इसलिए एयर उसके अंदर प्रेशर एक्सर्ट कर रही है, एयर उसके अंदर दबाव डाल रही है, तभी वो टाइट बन रहा है। पर लेकिन जब आप उसके अंदर और एयर डाल रहे हो, मतलब उसके अंदर और प्रेशर आ रहा है, तो एक जब उसमें बहुत ज़्यादा प्रेशर हो जाएगा वो बर्स्ट हो जाएगा, वो फट जाएगा, ठीक है। सो ये था हमारा फर्स्ट एक्सपीरियंस। अब आ जाते हैं हमारे सेकेंड एक्सपीरियंस पे। The movement of fringes of doors and doors in the movement of fringes of windows and doors in our houses when wind blows in a high speed. So guys जब बहुत ज़्यादा तेज़ विंड चल रही होती है एंड कभी कभार जब आपकी विंडोज़ खुली होती हैं, डोर्स खुले होते हैं एंड बहुत ज़्यादा स्पीड में विंड चलती है, तो क्या होता है, वो जो होती है विंडोज़ वो बजने लगती हैं, बजने इन द सेंस कि कभी आगे जा रही है, कभी पीछे आ रही है, कभी आगे जा रही है, कभी पीछे आ रही है, ठीक है। और जो डोर्स होते हैं वो भी कभी आगे जा रहे हैं, कभी पीछे आ रहे हैं, कभी आगे जा रहे हैं, कभी पीछे आ रहे हैं, ठीक है। तो क्या होता है, उसमें बहुत ज़्यादा वो साउंड करते हैं, ठीक है। वो क्यों हो रहा है, क्योंकि उसमें हाई स्पीड पड़ रही है। देखो अब वो अगर आपकी विंडो इधर है, देखो अगर ये विंडो है आपकी एंड इधर से आपको प्रेशर आ रहा है, इधर से मतलब विंडो पर प्रेशर आ रहा है एक, यानी जो हाई स्पीड विंड है वो अंदर की तरफ आ रही है, तो क्या हो रहा है, जो विंड है वो अंदर की तरफ जाएगी, मतलब जो विंडोज़ होंगी वो अंदर की तरफ जाके बजेंगी, ठीक है, वो अंदर की तरफ होंगी। पर लेकिन अगर जो विंड है, मतलब जो विंड है वो इस साइड जा रही है, तो क्या होगा, वो बाहर की तरफ जाएगी, क्योंकि जो विंड है वो उस साइड जा रही है, प्रेशर सारा उस साइड आ रहा है, जिसकी वजह से वो बार बार अंदर बाहर होता रहेगा, बार बार विंडो बजती रहेगी, ठीक है। पर लेकिन अगर आप उस विंडो को बंद कर दोगे ना, तो भी उसके ऊपर जो हाई स्पीड विंड है वो तो प्रेशर डाल रही है, उसके ऊपर एयर तो प्रेशर डाल रही है, पर लेकिन उससे क्या होगा, वो ऐसे बार बार बजेंगे नहीं, उसमें टूटने का डर नहीं होगा। उधर क्या होगा कि वो बार बार उसको ऐसे शिवर टाइप करने लगेंगी, ठीक है, बार बार हिलेंगी तो सही वो, क्योंकि उसमें बाहर से भी प्रेशर आ रहा है, अंदर से भी प्रेशर आ रहा है उसके ऊपर, अंदर से नहीं आ सकता, बाहर से उसके ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर आ रहा है, जिसकी वजह से वो शिवर करेंगी, जिसकी वजह से वो हिलेंगी, ठीक है। तो गाइस यही तो हमारे एक्सपीरियंस थे। चलो पहले आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो, फिर उसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। सो गाइस अब हम करेंगे क्वेश्चन नंबर 4। सो गाइस हमारा क्वेश्चन नंबर 4 है, वुड यू लाइक टू बाय अ हाउस हैविंग विंडोज बट नो वेंटिलेटर्स। सो गाइस अब देखते हैं हमारा आंसर क्या है। A house having windows but no ventilator should not be bought because warm air is lighter than cold air and therefore it goes up. This warm air can go outside the house mostly through ventilators. If there are no ventilators, then air cannot go outside easily. So अगर हम जो भी जिस हाउस में विंडोज हैं लेकिन वेंटिलेटर्स नहीं है, उसको हम नहीं बाय कर सकते हैं, क्योंकि जो भी वार्म एयर होती है ना, वो कोल्ड एयर से लाइटर होती है। बात हमें सबको पता है कि जो वार्म एयर होती है उसका वेट लाइटर होता है इन कंपैरिजन टू कोल्ड एयर, ठीक है। सो गाइस अगर जो वार्म एयर होती है वो मोस्टली वेंटिलेटर्स के थ्रू ही हाउस से बाहर जाती है, ठीक है। पर लेकिन अगर वेंटिलेटर्स ही नहीं होंगे हाउस में, तो जो वार्म एयर होगी वो बहुत ज़्यादा टाइम लेगी बाहर जाने के लिए, या फिर बाहर जा ही नहीं पाएगी, ठीक है। सो इसलिए हम उसको बाय नहीं कर सकते। क्यों बाय नहीं कर सकते, क्योंकि जो वार्म एयर होती है वो लाइटर होती है कोल्ड एयर से, एंड जो वार्म एयर होती है वो मोस्टली वेंटिलेटर्स के थ्रू ही घर से बाहर जाती है। बट लेकिन अगर वेंटिलेटर्स ही नहीं होंगे तो जो वार्म एयर होगी वो घर से बाहर नहीं जा पाएगी एंड उधर ही ट्रैप रहेगी, एंड जो ट्रैप रहे अगर उधर बाहर नहीं जा पाएगी तो उसकी वजह से हम उसको हाउस को ही बाय नहीं कर पाएंगे। क्योंकि उधर वेंटिलेटर्स ही नहीं, क्योंकि वेंटिलेटर्स हेल्प करते हैं जो भी वार्म एयर होती है उसको बाहर भेजने में, ठीक है।
सो गाइस आई होप आपको क्वेश्चन नंबर 4 समझ आएगा। गाइस अगर कोई भी डाउट है कमेंट सेक्शन में पूछ लो। एंड गाइस पहले आप इसका स्क्रीनशॉट लो, फिर हम नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। सो गाइस अब आ जाते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। सो गाइस हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन है व्हाई होल्स आर मेड इन हैंगिंग बैनर्स एंड होर्डिंग्स। सो गाइस इसका आंसर देखते हैं। एयर exerts pressure when blowing in high speed may break or displace many things. If holes are made in hanging banners and hoardings, then air can pass through these holes, which reduces the air pressure exerted on the banners and hoarding. That's why holes are made in hanging banners and hoardings. ठीक है। सो गाइस जब होता है उसके अंदर होल्स, इसके पीछे होल्स इसलिए बने होते हैं, मतलब हैंगिंग बैनर्स एंड होर्डिंग्स के अंदर होल्स इसीलिए बने होते हैं क्योंकि जब बहुत ज़्यादा हाई स्पीड में विंड चलती है, बहुत ज़्यादा विंड चल रही होती है, तो तब क्या होता है जो होर्डिंग्स होते हैं उनके ऊपर बहुत ज़्यादा एयर प्रेशर पड़ता है। ठीक है। सो अगर गाइस ये होल्स ना हो तो क्या होता है जो भी एयर है वो उनके थ्रू पास नहीं करेगी। अगर होल्स होंगे तो क्या होगा, जो एयर होगी वो उसके अंदर से पास कर जाएंगी, जिसके कारण जो होर्डिंग्स होंगे उनके ऊपर ज़्यादा प्रेशर नहीं पड़ेगा। ज़्यादा प्रेशर ना पड़ने के कारण वो ना ही गिरेंगे और ना ही टूटेंगे। लेकिन अगर उधर होल्स नहीं होंगे तो क्या होगा, जो एयर होगी उनके पास करने के लिए कोई वे ही नहीं होगा। अब जब वो पास ही नहीं कर पाएंगे किसी जगह से तो क्या होगा, वो पूरा प्रेशर अपना होर्डिंग पर डालेंगे, जिसकी वजह से होर्डिंग टूट भी सकते हैं एंड गिर भी सकते हैं। ठीक है। सो पता चल गया क्यों होल्स बने होते हैं। सो गाइस अगर कोई भी डाउट है कमेंट सेक्शन में पूछ लो। एंड गाइस पहले आप इसका स्क्रीनशॉट लो, फिर हम नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। ठीक है। सो गाइस चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। सो गाइस हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि अगर आपके नेबरहुड में एक साइक्लोन आ जाते हैं तो आप अपने नेबर्स की हेल्प कैसे करोगे। सो गाइस हम पॉइंट्स देखते हैं। बाय हेल्पिंग इन मूविंग टू साइक्लोन शेल्टर्स इन अदर सेफर प्लेसेस, हम उनको हेल्प करेंगे कि हम उन सब लोगों को हमारे जितने भी नेबर्स हैं उनमें से हम हेल्प करेंगे उन लोगों की कि जो भी हम आपके साइक्लोन शेल्टर्स बने हम उधर उनको पहुंचा सकें, या फिर जितने भी बहुत ज़्यादा सेफर प्लेसेस हैं जो कि साइक्लोन के अप्रोच में नहीं आ रही है हम उधर उन लोगों को पहुंचा सकें। ठीक है। सो हमारा फर्स्ट पॉइंट ये है। अब आ जाते हैं हमारे सेकेंड पॉइंट पे। बाय आस्किंग देम टू टेक नेसेसरी स्टेप्स टू शिफ्ट एनिमल्स, व्हीकल्स एंड हाउस होल्ड गुड्स टू सेफर प्लेसेस, और हम उनको कहेंगे कि आप अपने जो भी आप कुछ नेसेसरी स्टेप्स रोके, मीन्स आप कुछ स्टेप्स को फॉलो करो ताकि आप अपने जो भी एनिमल है, जो भी आपने एनिमल्स पाले हुए हैं, डोमेस्टिक एनिमल्स हैं या फिर जो भी एनिमल्स हैं उनको आप उधर पहुंचा सको, आप उनको सेफर प्लेसेस पर पहुंचा सको। जो कि आपके घर में गुड्स है, खाना है, आप उनको पहुंचा सको सेफर प्लेसेस में। जितने भी आपकी व्हीकल्स हैं आप उनको भी पहुंचा सको। ठीक है। बाय कॉलिंग टू एमरजेंसी सर्विसेज सच एज पुलिस ऑफिस, फायर ब्रिगेड एंड मेडिकल सेंटर्स व्हेन रिक्वायर्ड, और हम कुछ एमरजेंसी सर्विसेज को भी कॉल कर सकते हैं जैसे कि पुलिस ऑफिस, फायर ब्रिगेड एंड मेडिकल सेंटर्स। जब आपको उसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है तो आप इन सर्विसेज को भी कॉल कर सकते हैं। ठीक है। सो गाइस ये हमारा क्वेश्चन था, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो, फिर हम नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। ठीक है। सो गाइस अब हम करते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, मीन्स हमारा लास्ट क्वेश्चन। सो गाइस हमारा लास्ट क्वेश्चन है विच वन ऑफ द फॉलोइंग प्लेसेस अनलाइकली टू बी अफेक्टेड बाय अ साइक्लोन। ऐसी कौन सी जगह है जहाँ पे साइक्लोन नहीं आ सकता है। सो गाइस हमारे ऑप्शंस देख लेते हैं। चेन्नई, मैंगलोर, अमृतसर एंड पुरी। सो गाइस इनमें से अमृतसर ऐसी जगह है जहाँ पर साइक्लोन नहीं आ सकते। ठीक है। सो हमारा आंसर क्या है, अमृतसर। ठीक है। सो गाइज आई होप यू लाइक द वीडियो। गाइज अगर सच्ची में पसंद आई है लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, नोटिफिकेशन बेल को भी ज़रूर दबाना ताकि सारी नोटिफिकेशंस आपको टाइम पे मिले। एंड गाइज अगर कोई भी क्वेरी है कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दो। एंड गाइज मैं पूरा ट्राई करूँगी मैं आपके डाउट को रिप्लाई करूँ, या गाइज अगर मैं उधर वो ऐसा डाउट होगा कि जिसको मैं कमेंट सेक्शन में नहीं बता पाऊँगी तो मैं उसके ऊपर एक सेपरेट वीडियो बना दूँगी। ठीक है। So guys, I'll meet you in my next video. Till then, take care, stay home, stay safe. Bye guys.